नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल हेल्थ टेक पे। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ग्लाइकोडिन सिरप के बारे में। फ्रेंड्स, इस सिरप का क्या काम है, कैसे यूज करना है, क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान हैं, फ्रेंड्स पूरी जानकारी आपको बताएंगे। वीडियो को पूरी देखें। तो फ्रेंड्स, ग्लाइकोडिन ये सिरप 100 ml की पैकिंग में आता है और ये एलेम्बिक कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। फ्रेंड्स, इसके मार्केट प्राइस की बात कर लें तो ये 91 रुपये 60 पैसे इसकी मार्केट प्राइस है और ये हर एक मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, इस सिरप का क्या काम है इसके बारे में जान लेते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स बता दें कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे और दवाओं के बारे में जानकारी मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, ग्लाइकोडिन ये जो सिरप है ये कफ और खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। आप खांसी से अगर परेशान हैं, गले में खराश है या कफ से परेशान हैं तो फ्रेंड्स इन सब में इसका यूज किया जाता है। कफ और खांसी को ये सिरप बहुत ही जल्द ठीक कर देता है। फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं इसके कंटेंट के बारे में। तो फ्रेंड्स, इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोरफेनिरामाइन मेलिएट होता है। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही बेहतर फार्मूला है कफ और खांसी को दूर करने के लिए। और फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं इस सिरप के डोज के बारे में। तो फ्रेंड्स, एक एडल्ट व्यक्ति इस सिरप को 10 ml सुबह और शाम ले सकते हैं या अपने डॉक्टर के परामर्श के अनुसार। फ्रेंड्स, इस सिरप को लेने से पहले अपने डॉक्टर से राय ज़रूर ले लेनी चाहिए। और फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट फ्रेंड्स बहुत ही कम है, लेकिन फ्रेंड्स किसी किसी को जो समस्या देखने को मिलती है वो है उल्टी की समस्या, आलस आना, नींद आना, ये सब समस्याएं हो सकती हैं। तो फ्रेंड्स, इस सिरप को ड्राइविंग करते वक्त नहीं लेना चाहिए। और फ्रेंड्स, ये सिरप आपको हर एक मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाता है, आप इसका यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की जानकारी ग्लाइकोडिन सिरप के बारे में। ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।